एक किसान ने इस बार आंवले की खेती की थी। खेत में आंवलों से लदे पौधे देखकर उसका मन खुशियों से भर गया था। एक दिन कुछ लोभी तोते झुंड बनाकर खेत में उतर आए और आंवले चुगने लगे। किसान ने चाल चली, उसने खेत में एक लकड़ी का पुतला लगाया और उस पर आंवले टांगे। तोते उसे असली समझकर पास गए। तभी जाल नीचे गिर गया और वे फंस गए। किसान ने उन्हें डांटा नहीं बल्कि पानी पिलाया और आजाद कर दिया। इसके बाद तोते रोज खेत के ऊपर मंडराते, लेकिन एक भी आंवला नहीं खाते थे, बस गाना गाते रहते थे। फिर लाइक और सब्सक्राइबर नहीं किया।